ट्रेन जैसे ही मुंब्रा स्टेशन पर आई तब चलती ट्रेन में एक रेल प्रवासी का मोबाइल फोन खींचकर भाग रहे युवक को रेलवे पुलिस ने बड़ी चतुराई से प्लेटफॉर्म पर ही गिरफ्तार कर लिया। यह पूरा वाकया कैमरे में कैद हुआ। आप देख सकते हैं कि जब लोकल ट्रेन मुंब्रा स्टेशन पर रुकने के लिए अपनी रफ्तार धीरे करती है तभी ट्रेन के एक डब्बे में सवार मोबाइल चोर एक प्रवासी का मोबाइल खींचकर प्लेटफॉर्म पर ही कूद जाता है। फिर क्या था, वह रेल प्रवासी भी चलती ट्रेन से प्लेटफॉर्म पर कूदकर मोबाइल चोर के पीछे भागता है। तब तक पुलिस की नज़र इन पर पड़ती है और पुलिस कर्मचारी भी चोर के पीछे लग जाते हैं और फिर एक तरफ से प्लेटफॉर्म पर अफरा तफरी का माहौल बन जाता है। फिर पुलिस इस चोर को पकड़ लेती है।